more evidence of the fact that in the, just before the Mughal emperors came, this used to be a temple. So there are markings of the Nandi. Through that footage, we've been able to access those pictures as well. And there again, as you enter the Gyanvyapi mosque, you can actually see the Nandi. And the question will once again be whether this is more evidence of the fact that this is a temple, or questions about why this wasn't removed. If, for example, there's a Nandi there and the Muslims were trying to hide Gaurav the fact that this is a Nandi, they could have just taken the Nandi away and put the Nandi somewhere else. So the Nandi is about exactly 83 feet and 3 inches away from where the Shivling has been found. You know, traditionally in Hindu culture, Nandi always faces the Shivling. We've seen that in Kedarnath, we've seen that in Pashupatinath, we've seen that in various temples. And here you can see there's Nandi, then there is a barricade, and then there is the Vazukhana, and then there is the Shivling, which is exactly 83 feet and 3 inches away. That's the distance. And that again, Rahul, is one more bit of evidence that the Hindu side claims is proof that from the Nandi to the Shivling, there's one straight line. It just goes on to prove that that is where the real Shivling was. Now, of course, it's a matter for courts to decide. No, so let's go across to Samarth Saxena, because Samarth has the local Hindu petitioner with him as well. And Samarth, the question will be, A, how many Trishuls were seen? B, if someone was trying to hide the fact that there is a Trishul there, those markings could possibly have been erased over time. The Nandi could have been removed from there, which wasn't done. So the Muslim petitioners would argue that it's not as if they were trying to hide the fact that this is a temple. This is a temple. It's always earlier been a temple. The question now is whether you turn, whether you change its current status or not. They're not taking away the fact that this used to be a temple. Well, I'll again go to the Harishankar Janji. Harishankar ji, I just got a question from. So, was there any Trishul also found when you were inside? Yes, Trishul was there. Swastik was there. और जो हिंदू में कमल होता है, मछली का निशान, तो कई निशान थे, अनगिनत निशान भाई. संस्कृत के श्लोक लिखे हुए हैं वहाँ कमों पर. अभी जब देखिएगा, जब आपने इसमें देखेंगे, तो आप पाएंगे जितना मैं बता रहा हूँ सब कुछ मैं उससे ज़्यादा मिलेगा. जो मछली का निशान है, जो मछली हमारे यहाँ पूजी जाती है, स्वान के निशान है. स्वान तो इस्लाम में हराम है. स्वान के निशान है, स्वान जो सवारी होती है बड़ा भगवान की, उनकी भैरव जी की. तो जब आप लोग को ये सब चीजें दिखी, शंकर जैन से ये पूछिए कमर कि कोई ये थोड़ी कह रहा है कि ये टेम्पल नहीं था. जितने भी मुस्लिम पक्षधर है वो कह रहे हैं कि यहाँ पे टेम्पल था, लेकिन इस वक्त टेम्पल हटा के एक मॉस्क बनाया गया और आज की तारीख में वहां पे एक मस्जिद है. अब सवाल यह है कि मस्जिद ही रहेगा या इस मस्जिद को दोबारा मंदिर बनाया जाएगा. किसी ने यह भी नहीं कहा कि ये मंदिर था, उस मंदिर को तोड़ा गया, वहां मस्जिद बनाया गया. ये तो वास्तविकता है. एक सवाल ये है हरिशंकर जी कि ये तो कई लोग मान रहे हैं कि पहले वहां पर मंदिर था फिर मस्जिद हुआ. सवाल ये है अब क्या अब जो मस्जिद बना है उसको आप लोग मंदिर के उसमें करना चाहते हैं? पहले इस बात को बड़े शांति से और ध्यान से इसको दिमाग बैठा लीजिए सब कोई. अगर मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई गई है तो मस्जिद नहीं होती. आप उसको मस्जिद मान ही नहीं सकते. न हिंदू ला के हिसाब से मस्जिद मानी जाएगी, न मुस्लिम ला के हिसाब से मस्जिद मानी जाएगी. भाई आखिर कहीं ना कहीं ला प्रिवेल करेगा. प्रश्नला प्रिवेल करेगा, हिंदू ला या मुस्लिम ला या संविधान प्रिवेल करेगा. कहीं तो ला से चलेंगे आप. ये तो है कि चित भी मेरी पट भी मेरी, जो चाहे वो कर लू. आप पहले मुस्लिम ला ले लीजिए. मुस्लिम ला में साफ लिखा हुआ है और कोई मुस्लिम स्कॉलर ऑल ओवर वर्ल्ड और हिंदुस्तान में तो एक नहीं 500 बार ताल ठोक ठोक के कहा है. बड़े शान से कहते हैं कि साहब हम लोग ऐसा काम नहीं करते. जहां मंदिर हो उसको या कोई धर्म स्थान उसको तोड़ के हम नहीं बना सकते. वहां नमाज हराम है या मस्जिद नहीं बन सकती. बस को हर आदमी मानता है. अगर चिन्ह मिलता है कि मंदिर तोड़ के बनाई गई, तब क्यों ये लोग जितनी मीठी मीठी आइडियोलॉजिकल बात करते हैं पीछे हट जाते हैं. हिंदू ला के साथ देख लीजिए, अगर एक बार संपत्ति देवता में निहित हो गई तो दोबारा देवता में इसे वापस कभी नहीं ली जा सकती. वो देवता की जब तक कयामत के दिन तक, यानी जब तक सृष्टि रहेगी तब तक संपत्ति उसकी रहेगी. तो आपने जब ये दलील कोर्ट पे रखी तो जवाब क्या है? एक मिनट बता रहा हूँ. एक बहुत महत्वपूर्ण बात है
कि मस्जिद बनने के लिए प्रॉपर्टी का वक्फ होना जरूरी है, और वक्फ तब होगी जबकि वाकिफ की होगी। वाकिफ मतलब कोई ना कोई उसका मालिक होगा, वो अल्लाह को समर्पित करेगा, डेडिकेट करेगा। तो या तो डेडिकेट हुई नहीं, क्योंकि प्रॉपर्टी हिंदू की थी, मंदिर की थी। तो अगर ये साबित होता है कि मंदिर की स्वीपिंग इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ बाय हरिशंकर जैन, एंड बिकॉज इफ दैट होल्ड्स ट्रू फॉर गौरव द काशी विश्वनाथ ज्ञान व्यापी मॉस, देन इट होल्ड्स ट्रू फॉर सो मेनी अदर टेम्पल, बिकॉज इट इज अ रियलिटी ऑफ इंडिया दैट द मुगल एम्परर्स केम, मेनी हिंदू टेम्पल्स were desecrated and mosques were built over it, as was earlier the case with Buddhist temples when Hindu rulers came. It's just been a part of India's history. That's a reality. The question now is, what do we do to change it? Because Harishankar Jain ji, abhi jo aap samarth ko bata rahe the, wo to phir itne mandiron par wahi cheez lagu hoti hai ki pehle wahan pe mandir tha, phir masjid banaya gaya. आप आज की तारीख में देखिए, हम लोग खुद वहां पे गए हैं ज्ञानव्यापी मस्जिद में, वो तो साफ है कि उस एक जमाने में वहां पे मंदिर था। अब सवाल ये है कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 एग्जिस्ट करता है। आज ही शाम को हम लोग बीजेपी की एक हाई टीम में थे जिसमें सरकार के तमाम वरिष्ठ मंत्री थे, उनसे सवाल पूछा गया कि क्या कानून को बदलने के बारे में आप लोग विचार कर रहे हैं। उन्होंने कहा नहीं, 1991 का जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है वो जैसा है वैसा ही रहेगा। ऐसे में वास्तविकता में आज की तारीख में तो वहां पर एक मस्जिद है, तो आप क्या मस्जिद के स्टेटस को बदलकर एक बार फिर से आप उसको मंदिर करना चाहते हैं? देखिए राहुल जी, देश की सबसे बड़ी समस्या है कोई सच्चाई जानना नहीं चाहता, और सब लोग बुजदिल और कायर बने हुए हैं। अगर एक बार मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई तो मस्जिद हो ही नहीं सकती। जो एक्ट में, जो जिस एक्ट की आप बात कर रहे हैं उसमें वर्ड मास्क है। मास्क का मतलब होता है जो मास्क वैलिड रूप में बनी हो। अगर मंदिर को तोड़कर कोई मस्जिद बनाई जाती है तो मस्जिद हो ही नहीं सकती, उसको मस्जिद का रूप दे नहीं सकते। वहां पर सेक्शन 4 लागू ही नहीं होगा क्योंकि मस्जिद नहीं है, नंबर एक। नंबर दो, जो धार्मिक स्वरूप है, रिलीजियस कैरेक्टर है, वो कभी नहीं बदलता मंदिर का। मंदिर का रिलीजियस कैरेक्टर अगर एक बार इस्टैब्लिश हो गया तो रहेगा। तीसरी बात, बीजेपी या नो बीजेपी, गवर्नमेंट या नो गवर्नमेंट, चाहे जिसकी गवर्नमेंट हो, गवर्नमेंट से हिंदू मैथोलॉजी नहीं चलेगी। हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से चलेगी। अगर बीजेपी नहीं करती, न करे, पब्लिक में दम होगा तो पब्लिक ऐसे कानून को, काले कानून को अपने वोट की ताकत से बदलवा देगी। बदलना पड़ेगा, और नहीं बदला जाएगा और न्यायालय में चैलेंज है, न्यायालय से वैध होगा। परंतु जब अयोध्या का फैसला आया था हरिशंकर जी सुप्रीम कोर्ट में, तब जजेस ने कहा था, तब संघ ने कहा था कि अब इसके आगे हम आंदोलन को नहीं लेके जाएंगे क्योंकि समाज में जो घाव है उनको भरने दिया जाए। इस तरह तो कई सारे मंदिर हैं, मस्जिद है जहां पर ये विवाद है, जगह जगह पे हम देख रहे हैं कि इस तरह के दावे ठोके जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि अब अयोध्या में बहुत भव्य भगवान राम का एक मंदिर बन रहा है, इसको यहीं पे रहने दिया जाए, ये जो इतिहास के जख्म हैं इन्हें ना कुरेदा जाए। देखिए, इतिहास के जख्म को कुरेदने की बात नहीं है, इतिहास के जख्म को भरने की बात है। जख्म कुरेदना और जख्म भरना दोनों अलग अलग चीजें हैं। हिंदुओं के ऊपर इतने जुल्म हुए हैं, उस जुल्म को भरने की जरूरत है, और जुल्म तब भरे जाएंगे जबकि जो हिंदू मंदिर थे वो वापस होंगे। और मैं बतला दूं, संघ हो या कोई भी हो, संघ को मैं मानता हूं, संघ हमारी मातृ संस्था है, संघ इज्जत करता हूं, पर संघ 100 करोड़ हिंदुओं की भावनाओं को ठेस अगर चाहे कि पहुंचा दे तो संघ भी नहीं पहुंचा सकता। आज का हिंदू अपने ऊपर खड़ा हुआ है, देश में वोट की ताकत हमारे हाथ में है। आप बताइए, ये क्या सवाल है कि साहब डर के मारे आप छोड़ दीजिए? ये तो लालचनेस की बात हो गई कि हमने जबरदस्ती आपकी प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लिया और बोलेंगे तो हम दंगा कर देंगे, ये तो कोई बात नहीं होती। और आप जब कुरेदिए मत, मैं कहता हूँ जग में भरिए मत कुरेदिए। गौरव, आपसे सवाल पूछना चाहते हैं हरिशंकर जी, जबकि हमारे मंदिर हमको वापस हो जी। लेकिन एक बात बताइए हरिशंकर जैन जी, आपकी ये जो मुहिम है
क्या ये केवल काशी और मथुरा तक सीमित रहेगी या भोजशाला, और उसके बाद कहा तो ये जाता है कि 30 से 40 हजार ऐसे मंदिर हैं जिनको तोड़कर उन पर मस्जिदें बनाई गई, आपकी मुहिम ये और लंबी चलेगी? देखिए मुहिम मेरी बड़ी साफ है और हिंदुस्तान के 100 करोड़ हिंदू इस बात पर साथ हैं, नौजवान साथ हैं कि हमको अपनी अस्मिता वापस लेनी है। हम सड़कों पर नहीं आएंगे, हम आंदोलन नहीं करेंगे, पर न्याय प्रक्रिया के द्वारा हमको हमारा अधिकार मिलना चाहिए। और अगर कोई कानून बीच में आता है तो संसद को उस कानून को बदलना पड़ेगा। अगर संसद नहीं बदलती तो हम ऐसे सांसद चुनेंगे जो उस कानून को बदल दें। नंबर दो, जो आपने हजारों वाली बात कही, हजार नहीं लाख हो, जहां जहां सबूत मिलेगा कि हिंदू मंदिर तोड़कर इसको किसी दूसरे धर्म में परिवर्तित करने की कोशिश की गई है, मैं साफ शब्दों में कहता हूं उन सब के खिलाफ मुकदमा दाखिल होगा। सबूत नहीं मिलेगा तो उसको नहीं छुएंगे, सबूत मिलेगा तभी छेड़ेंगे वरना छुएंगे भी नहीं। और अगर सबूत मिलता है तो वो तो अस्मिता की बात है, क्योंकि हिंदू लॉ कहता है साफ साफ कि अगर मंदिर एक बार स्थापित हो गई, एक बार मंदिर देवता की हो गई, तो सृष्टि के अंत तक वो मंदिर ईश्वर की ही रहेगी, उसको कोई नहीं ले सकता है। अच्छा हरिशंकर जी, मुझे ये बताइए, मुसलमानों में कहा जाता है कि अगर कहीं पर ये छिपाने की कोशिश की जा रही होती कि ज्ञानव्यापी में पहले एक मंदिर था, तो वहां पे जो नंदी विराजमान है या फिर ये जो खुद शिवलिंग है जो तस्वीरों में आज दिख रहा है इंडिया टुडे के कैमरे पे, वो तो वहां से हटा के कहीं और कर दिया गया होता, मुस्लिम पक्षधर ये कहेंगे ना कि हम लोग तो इसको छिपाने की, ये तो हम लोगों की जो हम लोगों का जो इतिहास है उसका हिस्सा है कि वहां पे एक मंदिर था, इसीलिए इसको कभी हटाने की कोशिश नहीं की गई। वो जो त्रिशूल के निशान है उनको तो मिटाया जा सकता था, उनके ऊपर पेंटिंग हो सकती थी, दीवार भरी जा सकती थी, उन्होंने कहा कि हमने तो उसे कभी हटाने की, छिपाने की, मिटाने की कोशिश ही नहीं की। देखिए ये बात जो आप कह रहे हैं, थोड़ा मुझको इस पर हंसी आ रही है जी जी, क्योंकि तो हास्यास्पद बात है। तो फिर आप मान रहे हैं जो मंदिर तोड़ के उस पर मस्जिद बनाई, तो क्यों कहते हो कि हमारा धर्म बड़ा साफ है, हमारे धर्म में कभी किसी की तोड़ते नहीं है, हम तो बड़े। पर सर मुझे ये बताइए, जब पहले हम महाराज बुद्ध थे और जब अशोका एम्पायर था, कई सारे बुद्धिस्ट टेम्पल्स थे, उसके बाद हिंदू राजा आए, उन्होंने भी कई सारे बुद्धिस्ट सेंटर्स को, सेंटर्स ऑफ लर्निंग को, टेम्पल्स को, मॉनेस्ट्रीज को डिस्ट्रॉय करके उनकी जगह टेम्पल्स बनाए। मीडिवल हिस्ट्री का तो ये हिस्सा है, ये कोई ब्रेकिंग न्यूज नहीं है उस तरीके से कि ऐसा हुआ, ये तो हम लोगों का लिखा हुआ इतिहास का हिस्सा है। ना ना सर, सर माफ कीजिएगा जी जी, हिंदू और बौद्ध हमेशा एक रहे हैं, उनमें विभेद मत डालिए। हम लोगों ने जो भी पूर्व काल में जो भी मतभेद थे या मनभेद थे, दोनों मिटा दिए। आज हिंदू और बौद्ध एक दूसरे से, वो तो आप बोल रहे हैं ना, आपको बुद्धिस्ट खड़ा हो गया वो बोले कि यहाँ पे मेरी मॉनेस्ट्री होती थी, अब ये टेम्पल है। मैं बोल रहा हूँ ये लुके, आप कह रहे हैं ना क्योंकि आप हिंदू हैं, आप कह रहे हैं, अब कोई बुद्धिस्ट प्रीस्ट खड़ा हो गया या कोई बुद्धिस्ट रिलीजन में विश्वास करने वाला खड़ा हो गया, वो बोलता है कि यहाँ पे था, वो हकीकत है कि वहां पे एक टाइम पे मॉनेस्ट्री थी। जो लोग हिंदू अस्मिता से खिलवाड़ करना चाहते हैं वो हिंदू बौद्ध जैन सिख को लड़ाते हैं। हिंदू बौद्ध जैन सिख हमेशा से एक धारा में रहे, उनमें कोई विभेद नहीं है, राह भी होगा तो हम लोग सलझा लिया है बात सीधे सीधे। जब से इस्लाम का शासन आया है 1192 से लगातार आज तक जो अन्याय हुआ है उसकी बात कर रहे हैं, किसी बौद्ध से हमारी कोई लड़ाई नहीं है। और 12 देश जो बौद्धों के हैं वो हिंदुओं के साथ है। आज बर्मा में जो हो रहा है, म्यांमार में, वो क्या है, क्यों वहां से रिफ्यूजी चले आ रहे हैं? आज थाईलैंड हमको मान रहा है, कंबोडिया हमको मानता है, लाओस हमको मानता है, सब जगह भगवान राम से पूछी जा रही है। कुछ एक ऐसे तत्व हैं जो हिंदू और बौद्धों को चाहते हैं, भूल जाइए।